अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये देखो हमारी बकरियां और ये हमारा बकरा। ये देखो जो खांसी वगैरह होती है उसके लिए ये पिटकी वाला पानी बकरियों के लिए। और ये हमारी बकरियां बैठी है, ये देखो हमारी बकरियां बैठी है। फाइनली हमारी बकरियां पहुंच चुकी है। बकरियां ये देखो, हमारी बकरियां ये देखो जंगल में पहुंच चुकी है। ये देखो अभी घास खा रही है। घास मतलब क्या है, ग्वार वगैरह की फड़ी वगैरह, ये घास है हमारी बकरियों के लिए। ये देखो आप लोग कैसे खा रही है बकरियां हमारी। और ये हमारे बकरियां चराने वाला धनार भाई। ये देखो अभी मैं आपको बकरियां दूसरी भी दिखाना चाहता हूँ, वो थोड़ी दूर है। ये आप लोग देख लो, बकरियां हमारी है ये सारी। ये देखो वो दूसरी साइड पे वो सामने खड़ी है हमारी बकरियां। और दूसरे धनार भाई ये बकरियां ये हमारी खुद की है। ये देखो अभी फाइनली जा रही है घास खाने, हो चुकी है।